हेलो एवरीवन। तो आज हम करने वाले हैं स्टैटिक जीके का फोर्थ चैप्टर फेमस पीपल। जी हाँ, यहाँ पर मैं बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कलेक्ट करके लाई हूँ और यहाँ पर हम देखेंगे दैट ये क्वेश्चन ज़्यादातर एग्जाम में रिपीट हुए हैं और ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं जो आने वाले एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और उनके आने के चांसेस ज़्यादा हैं। सो लेट्स स्टार्ट। द चैप्टर इज फेमस पीपल विद क्वेश्चन नंबर 1। Who is considered the world's first programmer? Consider the world's first programmer. World's first programmer. आपको याद रखना है. The answer is option B. Okay, option B is the answer. That is Ada Lovelace. Ada Lovelace is considered world's first programmer. Charles Babbage created the computer known as analytical engine, which was designed to tackle complex mathematical problems, and Ada Lovelace became the first programmer for the computer. ठीक है, ये याद रखेंगे. चार्ल्स बाबेज आपको पता है created the computer known as analytical engine, but what about Ada Lovelace? Ada Lovelace became the first programmer for the computer. Next question number 2 पे आएंगे. Who launched Shramdan movement as a part of Swachh Bharat and Swachh Puducherry initiative at Celia Medu village in Puducherry? किसने लॉन्च किया था? तो आपको यहाँ पे नाम पुडुचेरी दिख रहा है तो कुछ चीज़ें क्लियर हो रही होंगी दैट इट्स अ विलेज at Celia Medu village Puducherry. In Puducherry we have to tell who has launched this Shramdan movement. Okay, so आंसर याद रखेंगे. The answer of this question is Lieutenant Governor Kiran Bedi. Okay, Kiran Bedi is the correct answer. Okay, she has launched Shramdan movement as a part of Swachh Bharat and Swachh Puducherry initiative. And Shramdan is a habit and a movement in which everyone irrespective of status should be involved in the drive against garbage. ठीक है, यहाँ पर बेसिक क्या नीड है इस मूवमेंट की? that is a habit and a movement in which everyone irrespective of status means rich poor middle class ये सब वहाँ पे नहीं देखना है. irrespective of status should be involved in the drive against garbage. तो बहुत ही अच्छा मूवमेंट था ये which was launched by Kiran Bedi. याद रखेंगे. Let's move to question 3 now. Classical music. Shiv Kumar Sharma is associated with which musical instrument? ठीक है, क्लासिकल म्यूजिशियन रहे हैं शिव कुमार शर्मा. वो किस म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट से एसोसिएटेड है? द आंसर इज संतूर. याद रखेंगे, संतूर इज द राइट आंसर. ओके, एंड शिव कुमार शर्मा इज एन इंडियन म्यूजिक डायरेक्टर एंड स्पेशली संतूर प्लेयर हु इज फ्रॉम जम्मू एंड कश्मीर. ठीक है, ये जम्मू एंड कश्मीर से हैं और इनको अवार्ड मिल चुका है संगीत नाटक अकादमी अवार्ड इन 1986 और इन्हें पद्मश्री भी मिला है 1991 में, पद्म विभूषण मिला है 2001 में. तो ये 3 इंपॉर्टेंट अवार्ड्स भी आप याद रखेंगे. ये क्वेश्चन एज अ अवार्ड एंड ऑनर्स में भी आ सकता है दैट संगीत नाटक अकादमी अवार्ड इन 1986 इज गिवन टू शिव कुमार शर्मा फॉर संतूर. क्वेश्चन 4. Name the spiritual leader who was honored with a humanitarian award by a prominent Jewish human rights organization for promoting human dignity, interfaith relations and tolerance among people. ये ALP 2018 का क्वेश्चन है. स्पिरिचुअल लीडर का नाम बताना है who has been honored with the humanitarian award, जिन्हें humanitarian award मिला है. So the answer is option C, श्री रवि शंकर. ठीक है, श्री रविशंकर इज द राइट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन. हु हैज बीन ऑनर्ड विद ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड बाय अ प्रोमिनेंट ज्यूइश ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन फॉर प्रमोटिंग ह्यूमन डिग्निटी. ही इज द फाउंडर ऑफ आर्ट ऑफ लिविंग फाउंडेशन. ठीक है, ये फाउंडर भी रहे हैं आर्ट ऑफ लिविंग फाउंडेशन के एंड ही वाज ऑनर्ड विद पद्म विभूषण अवार्ड इन 2016. ये भी याद रखेंगे. ठीक है, पद्म विभूषण अवार्ड भी मिला इन्हें 2016 में. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5 पे आते हैं. Dash was the world's first female astronaut. बहुत अच्छा क्वेश्चन है. World's first female astronaut.
Okay, so out of the all four options, the answer is Valentina Tereshkova. She was the world's first female astronaut. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, तो यहाँ से याद रखेंगे. She was the first to travel into space. Okay. Next, question number 6. Which Indian female mountaineer recently created the fastest record of scaling Mount Everest back to back twice within 5 days? ये न्यूज़ में था बहुत ज़्यादा. 2018 का क्वेश्चन है, पूछा गया है, याद रखेंगे. द आंसर इज अंशु जेम्सनेपा. She has created the fastest record of scaling Mount Everest back to back twice within 5 days. अंशु जेम्सनेपा. ठीक है, नाम याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है. She has scaled the Everest on 16th May 2017 and again on 21st May 2017 to set the record. ठीक है. नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर 7 पे आएंगे. मीनाती मिश्रा इज एसोसिएटेड विथ. यहाँ पे जो नाम आपको दिख रहा है मीनाती मिश्रा, ये किससे एसोसिएटेड है? तो दिए हुए ऑप्शंस में लिखा हुआ है ओडिशी, मणिपुरी, भरतनाट्यम एंड कथकली. तो ऑप्शन से क्लियर होगा कि ये कुछ डांस फॉर्म से रिलेटेड है. सो मीनाती मिश्रा इज एसोसिएटेड विथ ओडिशी. ओके, ओडिशी. Minati Mishra is associated with Odishi, and Odishi is one of the classical dance forms of India which originates from the Odisha state of India. ये ओडिशा स्टेट से एसोसिएट करता है. इट्स मीनाती मिश्रा वॉज एसोसिएटेड विद दिस डांस फॉर्म. तो वो जो थी वो इस डांस फॉर्म से एसोसिएटेड थी. ठीक है, तो ये याद रखेंगे. और जो यहाँ पे नाम दिए हुए हैं जैसे मणिपुरी, तो दैट इज अ क्लासिकल डांस ऑफ मणिपुर. यहाँ पे मणिपुरी, ये कहाँ का डांस है? मणिपुर का है. मीनाती मिश्रा इज अ फेमस नेम, यू शुड रिमेंबर. वो किस डांस फॉर्म से रिलेटेड थी? तो ओडिशी. भरतनाट्यम सबको पता है, तमिलनाडु एंड कथकली फ्रॉम केरला. ठीक है. नाउ नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर 8. क्लासिकल म्यूजिक विलायत खान इज एसोसिएटेड विथ विच म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट? विलायत खान किससे रिलेटेड है? अगेन वेरी इजी क्वेश्चन, याद रखेंगे सितार. ठीक है, बहुत ज़्यादा फेमस नाम है विलायत खान का. सो याद रखेंगे ये किस इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड है? सितार से. ओके, और भी जैसे ऑप्शंस यहाँ दिए हुए हैं तो यू कैन जस्ट रीड इट आउट वंस. यहाँ पे हमने ये पढ़ लिया दैट विलायत खान वॉज एन इंडियन क्लासिकल सितार प्लेयर एंड ही अलॉन्ग विद अदर सितार प्लेयर्स लाइक इनायत खान, इम्बादत खान एंड इमरात खान क्रिएटेड एंड डेवलप्ड गायकी अंग ऑन द सितार. ठीक है. और जैसे ऑप्शन है फ्लूट, तो फ्लूट के साथ बहुत बार आपने पंडित हरि प्रसाद चौरसिया का नाम सुना होगा. फ्लूट पंडित, ये भी आप नोट कर सकते हैं, पंडित हरि प्रसाद चौरसिया. नेक्स्ट है सरोद. सरोद के साथ आपने नाम याद रखना है, उस्ताद अमजद अली खान. उस्ताद अमजद अली खान सरोद से बहुत रिलेटेबल. ठीक है, द नेम इज उस्ताद अमजद अली खान. एंड संतूर, अगेन हमने पढ़ा अभी, शिव कुमार शर्मा. संतूर शिव कुमार शर्मा. नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर 9. डैश इज द फाउंडर ऑफ नेशनल ऑर्केस्ट्रा ऑफ इंडिया. सो हु इज द फाउंडर ऑफ दैट नेशनल ऑर्केस्ट्रा ऑफ इंडिया? आंसर याद रखेंगे, रविशंकर. रविशंकर इज द नेशनल ऑर्केस्ट्रा ऑफ इंडिया, फाउंडर ऑफ this. Okay, question 9. He was also an Indian musician, player of the sitar and compressor. ठीक है. Next, question number 10. Who among the following freedom fighters of India is known as Frontier Gandhi? बहुत अच्छा क्वेश्चन, हर बार रिपीट देखा जाता है इस तरह के क्वेश्चन को. फ्रंटियर गांधी के नाम से कौन फेमस है? तो याद रखेंगे, द आंसर इज खान अब्दुल गफर खान. ठीक है, खान अब्दुल गफर खान
वॉज अ ग्रेट स्टेट्समैन ऑफ फ्रंटियर प्रोविंस एंड बलूचिस्तान। ठीक है, उन्हीं को हम जानते हैं एज अ फ्रंटियर गांधी बिकॉज ऑफ हिज वर्क एंड डेडिकेशन। ठीक है, and he has participated in the freedom struggle of India. Next question 11. Who is regarded as the father of the Indian nuclear program? किसे हम father of the Indian nuclear program कहते हैं? So I think everybody is aware, Dr. होमी भाभा। ठीक है, डॉक्टर होमी भाभा, बहुत बार आपने नाम सुना होगा। Homi Jahangir Bhabha is known as father of the Indian nuclear program. He was an Indian nuclear physicist and who has founded Bhabha Atomic Research Center and Tata Institute of Fundamental Research. तो ये भी याद रखेंगे। And he is a well-known nuclear physicist. Okay. तो father of Indian nuclear program, Dr. Homi Bhabha. Next question 12. The Gateway of India was erected to commemorate the landing of Das and Queen Mary at Apollo Bunder on their visit to India in 1911. तो जो गेटवे ऑफ इंडिया था दैट वाज erected to commemorate the landing of Dash and Queen Mary. क्वीन मैरी के साथ और कौन था याद रखना है, किंग जॉर्ज 5, किंग जॉर्ज 5 जिसको हम वी भी कहते हैं, किंग जॉर्ज वी और किंग जॉर्ज 5। तो गेटवे ऑफ इंडिया पे कोमेमोरेट टू India was erected to commemorate the landing of King George V and Queen Mary at Apollo Bunder to visit the India in 1911. ये याद रखेंगे। Next question number 13. Before going to 13, यहाँ पे मैंने एक important point छोड़ दिया। जैसे मैंने बताया, डॉक्टर होमी भाभा is popularly known as father of the Indian nuclear program. और भी नाम यहाँ पे जो दिए हुए हैं वो भी फेमस हैं कुछ नाम से, जैसे यहाँ दिया हुआ है राजा रमन। So we know it's a name of C.V. Raman, known as for Raman effect. ठीक है, APJ अब्दुल कलाम, मिसाइल मैन ऑफ इंडिया, ये भी याद रखेंगे। ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चंस भी आते हैं, तो आप इन सब पॉइंट्स को भी याद रखेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13 पे आ गए थे हम। द फर्स्ट वुमन टू सर्व एज प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया वॉज, फर्स्ट वुमेन टू सर्व एज प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। बहुत ही सिंपल और इजी क्वेश्चन है। सो द आंसर इज प्रतिभा पाटिल। ठीक है, प्रतिभा पाटिल, द फर्स्ट वुमेन टू सर्व एज प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया वॉज प्रतिभा पाटिल। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, याद रखेंगे। क्वेश्चन 14 पे आएंगे। Which of the following Prime Minister was awarded भारत रत्न? किसको भारत रत्न मिला है? बहुत इजी क्वेश्चन, मोरारजी देसाई। यहाँ जो ऑप्शंस दिए हुए हैं वहां से आंसर होगा हमारा मोरारजी देसाई इज द ओनली इंडियन टू रिसीव द हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड फ्रॉम बोथ इंडिया एंड पाकिस्तान, द भारत रत्न एंड द निशाने पाकिस्तान। ये भी याद रखने का एक पॉइंट है कि दोनों ही जो बहुत पॉपुलर और हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड्स हैं इंडिया और पाकिस्तान के, भारत रत्न एंड निशाने पाकिस्तान, ये दोनों ही मोरारजी देसाई को मिला है। क्वेश्चन 15 पे आते हैं। हु इज पॉपुलरली नोन एज द पिकासो ऑफ इंडिया? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अगेन, द पिकासो ऑफ इंडिया का टाइटल किसे मिला है? सो यू नीड टू रिमेंबर द आंसर इज MF हुसैन। ठीक है, ऑप्शन 4 MF हुसैन। इनका फुल नेम था मकबूल फिदा हुसैन। मकबूल फिदा हुसैन इज एन इंडियन कॉन्टेम्प्ररी पेंटर हु हैज बीन पॉपुलरली नोन एज द पिकासो ऑफ इंडिया। ठीक है, इनको पिकासो ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता था, तो ये याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन 16 पे आएंगे। टुडे वी विल कवर टोटल 20 क्वेश्चंस। ठीक है, इस सीरीज में मैं टोटल 20 क्वेश्चंस आपको एक्सप्लेन करूंगी और फिर नेक्स्ट पार्ट में लेफ्ट ओवर 20, उसके साथ 40 क्वेश्चंस हम कंप्लीट कर लेंगे। क्वेश्चन 16 है, डैश वॉज अ ब्लाइंड पोएट हु sang द ग्लोरी ऑफ कृष्णा इन हिज कलेक्शन बाय द नेम सुरसागर। तो कौन थे वो? दैट मीन्स हु वाज अ ब्लाइंड पोएट। सो यू नीड टू रिमेंबर द आंसर सूरदास। बहुत इजी क्वेश्चन, ब्लाइंड पोएट से आप समझ गए होंगे, द आंसर इज सूरदास। ओके,
Surdas is the Sur Sagar is a poetic composition by Surdas. Surdas was a great devotee of Lord Krishna. In Sur Sagar, most of the compositions are attributed to Lord Krishna. Next question number 17. 17 पे आएंगे. Who among the following is an Indian social activist associated with नर्मदा बचाओ आंदोलन? इन चारों ऑप्शंस में से कौन सा ऐसा इंडियन सोशल एक्टिविस्ट है जो नर्मदा बचाओ आंदोलन से एसोसिएटेड है? याद रखेंगे मेधा पाटकर. ओके, मेधा पाटकर और इनके साथ बाबा आमटे, ये भी आंसर में आ सकता है था ऑप्शन में, तो ऑप्शन याद रखेंगे बाबा आमटे. ये दो नाम हैं जो नर्मदा बचाओ आंदोलन से एसोसिएटेड हैं. ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, याद रखेंगे. नर्मदा रिवर राइजेज एट अमरकंटक इन मध्य प्रदेश. इट इज़ अ वेस्टवर्ड फ्लोइंग रिवर, ये भी याद रखेंगे. और नर्मदास की ट्रिब्यूटरी भी याद रखेंगे, बरना, दूधी, हिरान, लोहार, ये सब क्या ट्रिब्यूटरीज है नर्मदा रिवर की. क्वेश्चन 18 पे आते हैं. what was the name of the spacecraft by which राकेश शर्मा traveled to space? ठीक है, राकेश शर्मा ने जो स्पेसक्राफ्ट से ट्रैवल किया था स्पेस में, उसका नाम बताना है हमें. सो द आंसर इज ऑप्शन ए. ओके, दैट इज सोयुज T11. So Rakesh Sharma has entered the spacecraft. Has entered with which spacecraft? The name is Soyuz T11. ठीक है, याद रखेंगे. Question 19 now. For today we are covering up to 20, so let's end up with this. Question 19. Name the youngest ever UNICEF Goodwill Ambassador. Youngest ever UNICEF. बहुत अच्छा क्वेश्चन आ गया. मिली बॉबी ब्राउन. Option 1 is the answer. UNICEF Goodwill Ambassador, youngest ever. So नाम याद रखेंगे. अब याद करने का एक ट्रिक बता दे रही हूँ. बॉबी है, so you can just read it as baby. Baby is the youngest one. So Millie Baby Brown can be the answer here. Okay. Next question number 20. The last question for today. And with this, today I am going to end the session. कल मिलेंगे with the new series जहाँ मैं question number 21 से start करूँगी. And don't forget to like, share and subscribe my channel if you want such content in more detail. So do subscribe and share my channel as much as you can. Thank you. Question 20. Who is known as the father of India's space program? बहुत अच्छा क्वेश्चन. इंडियाज स्पेस प्रोग्राम का फादर किसे कहा गया है? इस तरह के क्वेश्चन मैंने अभी जब मैं प्रीवियस ईयर के पेपर करा रही थी तो भी मैंने कराया है. इफ़ यू रिमेंबर, द आंसर इज विक्रम अम्बललाल साराभाई. तो आपको याद रखना है ऑप्शन सी, विक्रम साराभाई. ठीक है, विक्रम साराभाई इज द करेक्ट आंसर. ठीक है, he is known as the father of India's space program. ठीक है, he was considered the father of the Indian space program. He was a great institution builder and established to help to establish a large number of institutions in diverse fields. ठीक है, तो ये इनका वर्क था and he was famous for this. So what's your work now? Just try to like, share and subscribe my channel as much as you can. Thank you so much. I am winding up my channel. See you.